गहरे सब्ज दरख्तों, रंग बरंगे फूलों और बिल खाते रास्तों के दरमियान एक खूबसूरत और कदीम जंगल आबाद था, जिसे सब खामोश जंगल कहते थे। ये जंगल सदियों से जानवरों का घर था, मगर उसकी जिंदगी सिर्फ दरख्तों, दरिया और जानवरों से नहीं बल्कि एक कदीम वादे से जड़ी हुई थी, जिसे वक्त के साथ सब भूल बैठे थे। इसी जंगल में एक नन्हा सा हिरन रहता था, जिसका नाम इरो था। इरो बाकी जानवरों से मुख्तलिफ था। वो सिर्फ तेज दौड़ने या खेलने में दिलचस्पी नहीं रखता था, बल्कि अक्सर जंगल की खामोशी, दरख्तों की सरगोशी पर गौर करता रहता था। इसे महसूस होता था कि जंगल कुछ कहना चाहता है। एक मौसम के बदलते ही जंगल में अजीब तब्दीली आने लगी। दरख्तों के पत्ते बगैर किसी बीमारी के पीले पड़ने लगे, फूल वक्त से पहले मुरझा गए, और रात के वक्त जंगल में वो नर्म रोशनी नजर आना बंद हो गई जो कभी इसे जिंदा महसूस कराती थी। जानवर परेशान थे, मगर किसी को असल वजह समझ में नहीं आ रही थी। जंगल के सबसे बुजुर्ग हाथी दानिश, ये कोई आम तब्दीली नहीं, जंगल हमसे नाराज है। इरो ने हिम्मत करके पूछा, मगर हमने क्या गलती की है? दानिश ने एक तवील सांस ली और बोला, बहुत अरसा पहले हमने जंगल से वादा किया था कि हर साल जिंदगी की रात मनाएंगे। इस रात हम शुक्र अदा करेंगे, एक दूसरे की मदद करेंगे और किसी कमजोर को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। मगर वक्त के साथ हमने ये वादा भुला दिया। ये सुनकर इरो के दिल में अजीब सी बेचैनी जाग उठी। इसने फैसला कर लिया कि वो इस वादे को दोबारा जिंदा करेगा। अगले दिन इरो जंगल के कोने कोने में गया। वो दरख्तों पर बैठे परिंदों के पास रुका और बोला, तुम्हारी आवाजें सिर्फ गाने के लिए नहीं, अगर तुम चाहो तो पूरे जंगल तक उम्मीद का पैगाम भी पहुंचा सकती हो। एक नीला परिंदा चौंक कर बोला, वाकई हमारी आवाज इतनी ताकत रखती है? इरो मुस्कुराया। अगर नीयत सच्ची हो तो एक सदा भी जंगल को जगा सकती है। फिर वो बंदरों के झुंड के पास खेल कहा, खूबसूरत है, मगर तुम्हारी फुर्ती किसी कमजोर के काम भी आ सकती है। एक बंदर हंसा, हम तो बस मजे के लिए हैं। इरो ने नरमी से जवाब और दिया, शायद मदद के लिए भी। आखिर में वो चींटियों की कतार के पास बैठ गया और आहिस्ता से बोला, तुम खुद को छोटा समझती हो, मगर जंगल की मजबूती तुम्हारी मेहनत से है। चींटियों की सरदार ने कहा, क्या हमारी कोशिश वाकई अहम है? इरो ने यकीन से जवाब दिया, जंगल हर सच्ची कोशिश याद रखता है। कुछ जानवरों ने इसका मजाक उड़ाया। किसी ने कहा, ये नन्हा हिरन ख्वाब देख रहा है। और कुछ ने इसे नजरअंदाज कर दिया, मगर इरो हिम्मत न हारा। बिलाखिर जिंदगी की रात आ पहुंची। पूरा चांद आसमान पर रोशन था और सब जानवर कदीम दरख्त के नीचे जमा थे। इरो ने सर झुकाकर कहा, आए जंगल, हमने तुम्हें भुला दिया था, मगर आज हम वादा करते हैं कि दोबारा एक दूसरे का ख्याल रखेंगे। इसी लम्हे जमीन से नर्म सी रोशनी उभरी। ठंडी हवा चली, मुरझाए पत्ते दोबारा सब्ज होने लगे, फूल खिल उठे और जंगल में जिंदगी लूट आई। बुजुर्ग हाथी दानिश ने कहा, आज तुमने हमें ये सिखाया कि जंगल ताकत से नहीं, नीयत से जिंदा रहता है। इरो ने मुस्कुराकर कहा, मैंने कुछ नहीं किया, बस हमें वो वादा याद दिलाया जो हम सबके दिलों में था। इस रात के बाद जंगल में एक नया रिवाज बन गया। हर साल जिंदगी की रात मनाई जाने लगी। जानवर एक दूसरे की मदद करते, शुक्र अदा करते और किसी को अकेला नहीं छोड़ते। खामोश जंगल अब कभी खामोश न रहा, क्योंकि इसकी खामोशी उम्मीद में बदल चुकी थी। सबक: जब हम अपनी जिम्मेदारियां और वादे भूल जाते हैं तो जिंदगी मुरझाने लगती है, और जब हम मिलकर याद करते हैं तो कुदरत खुद हमें नई जिंदगी अता कर देती है।